नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रबल और स्वागत करता हूं मैं आपका अपने चैनल एक बार टेक की बात में एक बार फिर से। आज हम आपके सामने एक बहुत ही डिमांडिंग प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने आए हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिवाली का सीज़न चल रहा है और बहुत सारे ब्रांड जैसे कि फ्लिपकार्ट हो गए, अमेज़ॉन हो गए, वो बहुत ही अच्छे डिस्काउंट आपको अपने वेबसाइट पर प्रोवाइड करा रहे हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि ये डिमांडिंग प्रोडक्ट क्या है और करते हैं इसकी एक क्विक अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों ये रहा वो प्रोडक्ट, जैसा कि आप सभी को मैंने बताया था कि बहुत ही डिमांडिंग प्रोडक्ट है अमेज़ॉन की तरफ से। तो ये है सेनहाइज़र का CX275S हेडफ़ोन। अब आप लोग सोचेंगे कि ये बहुत ज़्यादा डिमांडिंग क्यों है। ये इसलिए डिमांडिंग है क्योंकि इस प्राइस रेंज में ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही ऑसम साउंड क्वालिटी आपको प्रोवाइड कराता है। इस हेडफ़ोन की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये आपको 17 हर्ट्ज़ से 23,000 हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको दे सकता है। तो आइए चलिए करते हैं इसकी क्विक अनबॉक्सिंग। और अगर मैं आपसे बात करूं कि ये फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स क्या है, तो इट मीन्स कि कोई भी गाना या कोई भी ऑडियो होगा उसमें जितने भी तरीके की चीज़ें होंगी आप उसे आराम से सुन सकेंगे। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ ये कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और फिर ये है कुछ बड़े साइज़ वाले ईयर टिप्स। और इसको अगर हम ये बाहर खींचें तो हमें ये मिलता है मेन हेडफोन यूनिट। तो ये रहा हेडफ़ोन। अगर इसके वायर की क्वालिटी की बात करें तो ये काफ़ी ड्यूरेबल है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। और मैं इतने कॉन्फिडेंटली इसका रिव्यू सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इससे पहले भी मैंने सेम ब्रांड का हेडफ़ोन सेम मॉडल को यूज़ किया हूँ। उसकी साउंड क्वालिटी सच में बहुत ज़्यादा अच्छी थी। और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि ये दोनों साइड नहीं, सिंगल साइड एक माइक का होल है और ये सेनहाइज़र की ब्रांडिंग है। ये ऑडियो के लिए वो है, क्या बोलते हैं, बटन। और ये एक चीज़ और है, ये जो भी है इसको खोल के देखते हैं कि ये क्या है। ये एक ऑडियो स्प्लिटर तो नहीं से बोल सकते, ये एक्चुअली उन चीज़ों के लिए कि जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका हेडफोन सैमसंग के फ़ोन में सपोर्ट कर रहा है, बट चाइनीज़ ब्रांड जैसे कि वीवो हो गया या जियोनी हो गया और इन सब में नहीं सपोर्ट कर रहा है। तो इन दिस केस आप सिंपली इस चीज़ को इसमें डालिए और इसे अपने फ़ोन में लगा दीजिए, देन ये उसमें भी सपोर्ट करने लगेगा। तो सेनहाइज़र की तरफ से ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ दी जाती है कि स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्हें ये टेंशन होता है कि पता नहीं ये इतना महंगा हेडफ़ोन मैंने ले रखा है, ये मेरे फ़ोन में काम करेगा या नहीं। आइए और देखते हैं और भी इसमें कुछ है। तो ये आप देख सकते हैं कि एक इसमें बहुत ही अच्छा पाउच दिया हुआ है। अच्छा तो नहीं बोल सकते फ़िलहाल, जब तक खुल नहीं जाता ये रहा पाउच। ये लेदर का है, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग है इसकी। इसमें आप अपने इस सेनहाइज़र के हेडफ़ोन को आराम से कैरी करके रख सकते हैं। अब आइए बात करते हैं इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में। तो साउंड क्वालिटी अगर साउंड क्वालिटी की इसकी बात करें तो मैं आपको पहले ही बताऊं कि 2 साल से मैंने इस हेडफ़ोन को यूज़ किया था। ये बहुत ही अच्छे, बहुत ही ज़बरदस्त आवाज़ वाले हेडफ़ोन हैं। अगर बात करते हैं कि कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जैसे कि पावर एम्प एक होता है, एंड्रॉयड प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, अगर आप उनसे इन हेडफ़ोन को कनेक्ट करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे साउंड देते हैं। इवन आप नॉर्मल भी म्यूज़िक प्ले भी सुनेंगे तो भी इसमें जो बेस मिलता है वो काफ़ी पंची मिलता है, मिड आपको एकदम अच्छे से ट्यून्ड मिलती है और ट्रेबल जो है वो भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो अब फ़िलहाल मैं तो आपको सिर्फ इतना ही बता सकता हूँ, मैं ये चीज़ नहीं बता सकता आपको कि क्लियरली नहीं बता सकता कि ये एक्चुअल में एक्सपीरियंस इसको सुनने का कैसा रहेगा, क्योंकि ना ही मेरी माइक इतनी कैपेबल है, ना ही आपका हो सकता है स्पीकर इतना कैपेबल हो कि आप उस चीज़ को एग्जैक्टली कैच कर पाएँ। और ऑडियो डिवाइसेस रिव्यू करने में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है। तो आपको बता दें इस हेडफ़ोन की प्राइस लगभग 2300 से 2200 या समथिंग ऐसे ही कुछ है, बट अमेज़ॉन पे ये मैंने 1500 रुपये में ख़रीदा है। बहुत अच्छे खासे डिस्काउंट के साथ ये हेडफ़ोन अवेलेबल है। अगर आप लेना चाहें तो नीचे इसकी लिंक दी गई है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपका कोई भी फ्रेंड जो कि हेडफ़ोन लेने की प्लानिंग कर रहा हो या कोई गिफ्ट लेना चाह रहा हो दिवाली पे, तो आप उस फ्रेंड को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उसके लिए हेल्पफुल हो सके। थैंक यू।